शेवरलेट लुमिना V6 का इंजन टाइमिंग मिलाने का तरीका कैसे है। ये क्रैंक का मार्क है, ये रहा डॉट क्रैंक का, ये चैन का मार्क है टाइमिंग का। उसके बाद लेफ़्ट साइड फ्रंट का ये स्पिन गियर है, फ्री गियर, इसका टाइमिंग का मार्क ये रहा, ये चैन का मार्क ये रहा, इसके सामने होना चाहिए। ये फ्री गियर है राइट साइड का, ये मार्क यहाँ पे है गियर का, और चैन का मार्क यहाँ पे है, ये इसके बिल्कुल सामने होना चाहिए। उसके बाद ये अंदर वाला गियर का मार्क है चैन का, ये होल के सामने होना चाहिए बिल्कुल ब्लू मार्क। और ये एग्जॉस्ट कैम है लेफ़्ट साइड हेड का, इसका मार्क गियर का ये रहा L, और ये चैन का मार्क ब्लू कलर यहाँ पे होना चाहिए। और ये इनलेट कैम है, ये मार्क L ये रहा, ये अंदर में ठीक इसके सामने ये मार्क है गियर का, ये चैन का मार्क यहाँ होना चाहिए। और ये राइट साइड हेड का मार्क है, ये चैन का होल हो गया गियर का, चैन का मार्क बिल्कुल इसके सामने होना चाहिए। और ये राइट साइड एग्जॉस्ट कैम है, ये गियर का मार्क हो गया और ये चैन का मार्क हो गया ब्लू कलर, ये इसके सामने होना चाहिए। और ये गियर का मार्क हो गया है R, राइट साइड इनलेट कैम है ये, और ये चैन का ब्लू मार्क यहाँ पे होना चाहिए इसके सामने बिल्कुल। शेवरलेट लुमिना V6 पेट्रोल इंजन है।